हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे। हम आज आपके लिए लेकर आए हैं लखनऊ जू। और ये हमारा लखनऊ जू के अंदर है राष्ट्रीय पक्षी पीकॉक। और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए बने रहे हमारे चैनल इंडिया टूरिज्म XYZ पे। और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू दोस्तों।